हेलो एवरीवन, ये है फेवा लेक जो कि नेपाल के सबसे खूबसूरत शहर पोखरा में स्थित है। लेक साइड में आपको बहुत सारे कैफ़े रेस्टोरेंट वगैरह मिल जाएंगे। ये पोखरा के वन ऑफ द टॉप टूरिस्ट प्लेसेस में से एक है। यहाँ पे आप बोटिंग का आनंद ले सकते हैं, सनसेट व्यू एंजॉय कर सकते हैं। ये प्लेस कायाकिंग के लिए भी बहुत फेमस है। स्मॉल बोट्स जो आप खुद ड्राइव कर सकते हैं, बच्चे बड़े सभी चला सकते हैं इजिली। यहाँ पे आप बोटिंग कायाकिंग पर पर्सन नेपाली करेंसी में 200-250 अराउंड कर सकते हैं। सो पोखरा जाइएगा, सो ये प्लेस बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। सब्सक्राइब चैनल फॉर मोर सच वीडियोस। थैंक यू।